हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। यहाँ पर सीडी डिलक्स आई है, इसमें ऑयल लीक कर रहा है। आपको दिखाते हैं क्या क्या खोला जाता है। ये 8 नंबर सॉकेट लगे, 8 नंबर सॉकेट से पहले मैग्नेट कवर खोल लेंगे। तो गाइस हमारा ये बोल्ट खुल गया है, मैग्नेट कवर वाले कवर निकाल लिए हैं। तो गाइस अब मैग्नेट खोलेंगे। 14 नंबर उसका टाइम लगेगा, यहाँ पे प्लग लगा के खोला जाएगा। तो कैंची लगा लेंगे। सो गाइस ये हमने कैंची लगाई है मैग्नेट वाली, हम लगा रहा हूँ वुड का टामी 14 नंबर। इसको हल्का सा, ये देखिए गाइस खुल गया है बहुत प्यार से। ये खुल गया है 14 नंबर में। अब हम इसमें मैग्नेट पुलर लगाएंगे, मैग्नेट निकालने वाला। तो गाइस ये मैग्नेट पुलर है। अब मैग्नेट पुलर इसमें उल्टी चोड़ी है मैग्नेट में। तो इसको टाइट कर लेंगे, उसमें उल्टी चोड़ी होती है गाइस। तो इसमें हल्का हल्का चोट मारेंगे ताकि मैग्नेट निकल जाए आराम से। मैग्नेट निकल गया है गाइस। तो देखिए अब खोलते हैं, कॉइल प्लेट खोलेंगे, उसके बाद ओरिंग डालेंगे इसमें। हम कॉइल प्लेट की बोल्ट खोलेंगे। ये एक पीछे लगा हुआ है गाइस, एक पीछे नीचे लगा हुआ है। ये 2 बोल्ट आराम से खोल लेंगे। तो गाइस ये बोल्ट ढीले हो गए हैं, ये कॉइल प्लेट वाले दोनों बोल्ट ढीले हो गए हैं कॉइल प्लेट वाले गाइस। हम कॉइल प्लेट को निखारेंगे आराम से पिलास से। हमने कॉइल प्लेट निकाल लिया है गाइस। अब ये देखिए सब वाशल बदलेंगे और ये ओरिंग बदलना है। इसको थोड़ा साफ कर लेंगे ताकि लीक ना करे बार बार। अब इसको आराम से हम ऑयल सील निकाल लेंगे। ये देखिए आराम से निकाल लेंगे ऑयल सील को। अब ये ओरिंग निकाल लेंगे, ये वाली देखिए गाइस, ये ओरिंग निकाल लेंगे। ये देखिए गाइस कितनी कट गई है। अच्छे से क्लीन कर लेंगे, साफ कर लेंगे, हवा मार लेंगे। तब आपको दिखाते हैं कैसे वाली बैठी जाती है। सो गाइस ये एकदम क्लीन हो गया है, एकदम अच्छे साफ़ हो गया है ये चीज़। अब हम ऑयल सील लगाने जा रहे हैं ये वाली इसमें आप कॉइल प्लेट में। सो वैसे इसको ऑयल सील बैठा लेंगे अच्छे से। ये देखिए लगेगी उल्टी होके, इसको लगा देंगे, अच्छे दबा देंगे। इसके बाद में हम ओरिंग लगा लेंगे, ये वाली ओरिंग लगाएंगे इसमें। देखिए गाइस ओरिंग भी लग गई है। इसके अंदर थोड़ा थोड़ा बाउंड लगा देंगे, बाउंड लगा के वो बैठा देंगे गाइस। अब हम बाउंड लगाएंगे इसमें, ये वाला बाउंड लगाएंगे, रिजी बाउंड। आइए गाइस दिखाते हैं आपको। गाइस अब मैं छोटी वाली ओरिंग लगाने जा रहा हूँ। सबसे छोटी वाली थोड़ा थोड़ा बाउंड लगा देंगे इसमें गाइस। ये ओरिंग बैठ गया। अब जा रहे हैं प्लेट बैठाने। ये देखिए गाइस इसको आराम से बैठा लेंगे हल्का हल्का। आपके पास कोई भी टामी आमी उससे हल्का हल्का चोट मार दीजिएगा, बैठ जाएगा आराम से। देखिए गाइस आराम से बैठ गया है ये।
गाइस ये बैठ गया है अच्छे से कॉइल प्लेट। अब जा रहा हूँ मैं पेज टाइट करने। इसको आराम से ये दोनों पेज टाइट हो गए हैं गाइस, ये स्टार वाले। अब आप बारी मैग्नेट की है, अब मैग्नेट बांधेंगे। तो गाइस मैग्नेट बांध देंगे। ये देखिए गाइस मैग्नेट बैठ गया है। इसमें 14 नंबर बोल्ट लगा देंगे। कैंची फंसा लेंगे, कैंची फंसा के कैंची फंसाने के बाद तो देखिएगा उसको टमी लगा के उसको टाइट कर देंगे गाइस। ये टाइट हो गया गाइस। अब चेन खुलेंगे इसकी। अब मैं चेन ढूंढूंगा। ये देखिए गाइस अच्छे से चेन साफ कर लूँगा। साफ कर लेंगे अच्छे से गाइस। तो गाइस अब आयल हम खोल के चेंज करेंगे। ये 17 नंबर बोल्ट लगा हुआ है आयल वाला, यहाँ से आयल खोलेंगे। इसको हल्का ढीला कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ से बोल्ट अब मैं ढीला कर लूँगा। 7 नंबर ये देखिए अभी आयल इसका हमने इंजन बनाया था ना, 500 मीटर चल गई है, इसलिए इसे 500 मीटर सर्विस कर रहा हूँ। थोड़ा यहाँ से आयल लीक कर रहा था, मैंने तरफ से हम निकाला, उसको भी सही करते, कस्टमर गुस्सा न करे। गाइस यहाँ पे सारा आयल निकल गया। अब मैं आयल बोल्ट टाइट करने जा रहा हूँ। तो गाइस हम आयल की गेज खोलेंगे। आयल गेज प्लास से देखिए गाइस आयल गेज खोल लेंगे। तो गाइस अब हम हीरो का आयल डालने जा रहे हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए तो गाइस हम आयल डाल रहे हैं। सो गाइस सिटी डिलक्स हो गई है। यहाँ पे बंदा पॉलिश मार रहा है, धुलाई वुलाई सब हो गई है। अब इसको जो है ये गाड़ी देने जाना है जहाँ से लाए थे। ये देखिए गाइस